أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کا جو لیکچر ہے وہ ریٹ آف ریئیکشن ہے، اور اب دیکھیں ریٹ آف ریئیکشن کیا ہوتا ہے. دیکھیں میں کوئی وہ اس قسم کا ٹیچر نہیں ہوں کہ بیٹھ کے آپ کو بتاؤں گا ریٹ کیا ہوتا ہے، ریئیکشن کیا ہوتا ہے. مجھے پتا ہے آپ کو آتا ہے ریٹ آف ریئیکشن کیا ہوتا ہے. دیکھیں کوئی بھی ٹاپک شروع کرنے سے پہلے اپنے آپ کو ہمیشہ یہ نہ کہیں کہ مجھے نہیں آتا، آپ کہیں مجھے آتا ہے. تو آپ کو بھی یہ بھی ٹاپک آتا ہے. اب بات یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ واٹ از ریٹ آف ریئیکشن، ریٹ کیا ہے ریئیکشن. ریئیکشن آپ کو پتا کیمیکل ریئیکشن کو کہتے ہیں. اب ریٹ کیا ہے، ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ ریٹ کا مطلب کیا ہے. ہم یہ بات کرتے ہیں کہ دیکھیں ہم جب بات کرتے ہیں ریٹ آف ریئیکشن کی، تو میں وائٹ بورڈ کی طرف آؤں گا اور میں ادھر لکھتا ہوں ریٹ آف ریئیکشن. ٹھیک ہے، اب ریٹ آف ریئیکشن کیا ہے؟ ریٹ آف ریئیکشن یہ ہے کہ دی اسپیڈ ایٹ وچ اے کیمیکل ریئیکشن پروسیڈز کین ویری. ٹھیک ہے، کس اسپیڈ پر ایک کیمیکل ریئیکشن ہوگا وہ ویری ہو سکتی ہے. اور دی اسپیڈ ایٹ وچ اے کیمیکل ریئیکشن پروسیڈز کین ویری اینڈ از کالڈ کیا؟ ریٹ آف ریئیکشن. ٹھیک ہے، انڈرسٹوڈ، گڈ ہو گیا. اب میں آگے آتا ہوں اور دوسری بات یہ ہے سیکنڈ پوائنٹ یہ ہے کہ چینج ان کانسنٹریشن آف دا ریئیکٹنٹس پر یونٹ ٹائم. مجھے ایک دفعہ لکھنے دیں پھر میں ایکسپلین کرتا ہوں. اچھا، چینج ان کانسنٹریشن آف دا ریئیکٹنٹس پر یونٹ ٹائم اور چینج ان کانسنٹریشن آف پروڈکٹس پر یونٹ ٹائم. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں یہ دونوں ریٹ آف ریئیکشن کی ڈیفینیشنز ہیں. بیسیکلی کہ آپ کی ریٹ آف ریئیکشن کی دو ڈیفینیشنز میں نے آپ کو لکھی دی. پہلی دا اسپیڈ ایٹ وچ کیمیکل ریئیکشن پروسیڈز کین ویری، اور دوسری چینج ان کانسنٹریشن آف دا ریئیکٹنٹ پر یونٹ ٹائم اور چینج ان دا کنسنٹریشن آف پروڈکٹس پر یونٹ ٹائم. اب اس میں یہ بات آتی ہے کہ آپ یہ کہتے ہو کہ دیکھیں ریئیکٹنٹ آپ نے ایک ڈالا، اس کی اب کنسنٹریشن کیسے چینج ہو رہی ہے؟ شروع میں اگر 10 تھی آخر میں 2 ہو جاتی ہے، تو دیکھیں اس کی کنسنٹریشن چینج ہو رہی ہے نا. تو یہ بھی ایک ریٹ آف ریئیکشن ہے. آپ یو کین ڈیٹرمن دا ریٹ آف ریئیکشن بائی دس. ٹھیک ہے، اور اسی طرح پروڈکٹس تھی اس کی 0 تھے پہلے، 0 کنسنٹریشن ہے اس کی. فار ایگزامپل لے لیں، ٹھیک ہے، ایٹ دا اینڈ آف دا ریئیکشن اس کی جب ریئیکشن ہو گیا تو 10 ہو گئی ہے، تو اس کی پروڈکٹ کی جو کنسنٹریشن ہے وہ بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ چینج ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، اب آگے آ رہی ہے اور اگلی ایک چیز جو آتی ہے نا، وہ یہ ہے کولیژن تھیوری. اب ایک کولیژن تھیوری یہ ہے، اس کو پڑھیں، آپ اس کو پڑھ لیں.
जी देखिए, वो इधर ये कह रहा है कि कोई भी रिएक्शन अगर होगा ना, उस रिएक्शन के लिए एक सर्टेन अमाउंट ऑफ एनर्जी हमें चाहिए, और वो सर्टेन अमाउंट ऑफ एनर्जी ऐसे आएगी कि हम ये कहें कि पार्टिकल्स जो होंगे वो आपस में कोलाइड करेंगे, लेकिन उनकी कोलिजन में इतनी एनर्जी हो कि वो रिएक्शन हो जाए। और इससे हमने ये बात हम वो कर लेते हैं कि दैट द रिएक्शन रेट जो है, इट विल डिपेंड ऑन टू फैक्टर्स, कोलिजन रेट एंड पार्टिकल एनर्जी। अब अगली बात ये देखिए, उसने कहा है कि इफ टू एटम्स कोलाइड बट दे डोंट हैव इनफ एनर्जी देन द रिएक्शन विल नॉट अकर। उनमें अगर एनर्जी नहीं है सफिशियंट तो वो रिएक्शन नहीं होगा। दे नीड एनर्जी, किसी भी कोई भी काम करने के लिए आपको एनर्जी चाहिए होती है ना। आप यहाँ से उठ के वहां जाए, आपको एनर्जी चाहिए। तो इसी तरह इस रिएक्शन में भी एनर्जी चाहिए। आप एनर्जी नहीं होगी, रिएक्शन नहीं होगी। लेकिन अगर The particles have enough energy, but they don't collide. Then again, the reaction will not occur. Collision होना लाज़मी है। Energy उसमें बेतहाशा energy है। लेकिन अगर उसमें collision नहीं की ना, तो reaction नहीं होगा। आखिरी वो देखें कि it is very important to realize that there are certain things such as concentration, pressure, temperature, catalyst, and particle size that affect the collision rate and particle energies and therefore directly affect the chemical reaction rate. ठीक है, इसीलिए इसको अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। और वो क्या है, फैक्टर्स अफेक्टिंग रेट ऑफ रिएक्शन। अब आगे आते हैं, मैं वापस व्हाइट बोर्ड की तरफ आना चाहता हूँ। ये व्हाइट बोर्ड मुझे ज्यादा आसान लगता है आपको पढ़ाने में। अच्छा, अब मैं ये कहता हूं कि दी फैक्टर्स अफेक्टिंग ऑफ रिएक्शन, हम ये कहते हैं कि भाई पांच कोई बता सकता है क्या है? अभी हमने कोलिजन थ्योरी में क्या लास्ट पॉइंट किया था, वही फैक्टर्स लिखे हुए थे। पहला फैक्टर कॉन्सेंट्रेशन, दूसरा फैक्टर प्रेशर, तीसरा फैक्टर पार्टिकल साइज, चौथा फैक्टर टेम्परेचर, पांचवा फैक्टर कैटलिस्ट। ठीक है, अच्छा, अब ये पांच फैक्टर्स तो हैं, लेकिन इनमें कोई लिमिटेशंस हैं। वो लिमिटेशंस क्या हैं? वो लिमिटेशंस ये हैं कि कंसंट्रेशन जो होगी, अब कंसंट्रेशन सॉल्यूशंस और गैसेस की होती है। कभी सुना है कोई सॉलिड है जिसकी कंसंट्रेशन हो? कोई सॉल्यूशन होगी ना। अब ये दिस इज अ सॉल्यूशन ऑफ HCl, इसकी कोई कॉन्सेंट्रेशन हो तो सॉल्यूशंस की कॉन्सेंट्रेशन, गैस है, गैसेस की, अमोनिया गैस है, उसकी कॉन्सेंट्रेशन। ठीक है, तो कॉन्सेंट्रेशन इज ओनली फॉर सॉल्यूशंस और गैसेस। प्रेशर जो है सिमिलरली इट इज फॉर गैसेस। अब गैस की होती है ना प्रेशर, प्रेशर गैस का होता है, सॉलिड का होता है, आपने कभी सुना है? गाड़ी में पैरों में हवा डाल जाए तो क्या होता है, 30 PSI की हम जीप भरवाते हैं, तो प्रेशर गैस है। पार्टिकल साइज किसका होगा? सॉलिड्स का। शाबाश, गुड। ठीक है, तो और टेम्परेचर और कैटलिस्ट सारों के लिए हो सकता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस, सॉल्यूशंस, एक्वा सॉल्यूशन, जो भी हो। टेम्परेचर कैटलिस्ट किसी के लिए भी, कॉन्सेंट्रेशन सिर्फ सॉल्यूशंस और गैसेस के लिए, प्रेशर सिर्फ गैसेस के लिए, पार्टिकल साइज सिर्फ सॉलिड्स के लिए। ये नोट कीजिए।
अच्छा, अब हम आगे आते हैं और वन बाय वन सारों को डिस्कस करते हैं, ठीक है? सबसे पहले कॉन्सेंट्रेशन। देखिए मैं आपको ना इधर इसको ना वो करूंगा, डिटेल्स जो होंगी ना वो नोट्स, यानी कि डिटेल एक एक डिटेल नोट्स, फुल जो नोट्स आएंगे ना आपको मिल जाते हैं जो उनमें, और जो यूट्यूब वाले हैं वो देख सकते हैं कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ इन सबका। अच्छा, अब कॉन्सेंट्रेशन की बात करें तो कॉन्सेंट्रेशन की हम ये बात करते हैं कि कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दें तो रेट ऑफ रिएक्शन भी बढ़ जाएगा, ठीक है? क्यों? अब इसकी रीजन क्या है? इसकी रीजन यह है कि ड्यू टू हायर कोलिजन रेट्स, मैं आपको शुरू में एक बात बताना भूल गया था, आई एम सॉरी, वो ये है कि जब भी ठीक है कि जब भी हम बात करते हैं रेट ऑफ रिएक्शन की तो हमें एक चीज हमेशा याद रखनी है और वो ये है कि जब भी रेट की बात आएगी तो टाइम की बात जरूर आएगी। रेट का मतलब ही टाइम होता है, ठीक है? तो वेन एवर यू टॉकिंग अबाउट रेट ऑफ रिएक्शन आपने टाइम को जरूर जरूर देखना है, ठीक है? भूलनी नहीं चाहिए आपको, इट्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। रेट की बात जब भी होगी टाइम की बात लाजमी आनी चाहिए बीच में। अभी तक मैंने देखा है कि कॉन्सेंट्रेशन अगर बढ़ा देंगे तो रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाएगा। इसकी रीजनिंग जो ये है कि कोलिजन रेट बढ़ जाएगा, पार्टिकल्स जो हैं मोर पार्टिकल्स आर प्रेजेंट पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है? पर यूनिट वॉल्यूम पार्टिकल्स बढ़ जाए जिसकी वजह से कोलिजन रेट्स बढ़ जाएंगी, जिसकी वजह से रेट ऑफ रिएक्शन भी बढ़ जाएगा। अब अगली बात ये है कि कोलिजन बिटवीन पार्टिकल्स इज इंक्रीज्ड, ठीक है, एज दे कोलाइड विद ईच अदर मोर ऑफन। कोलिजन ऑफ पार्टिकल्स इंक्रीज्ड ठीक है, कोलिजन्स इधर लिखते कोलिजन्स ऑफ पार्टिकल्स इंक्रीज्ड, collisions of particles नहीं, collisions between particles, sorry, collisions between particles increased, जिसकी वजह से हम ये कहते हैं कि effective collisions per unit time increase, अब मुझे ये आप बता सकते हैं कि आपने नोट किया होगा शायद आपने कि कुछ टीचर्स जो होते हैं वो इफेक्टिव कोलिजन इंक्रीज लिखते हैं पर यूनिट टाइम नहीं लिखते, और ये बहुत बड़ी गलती है उन टीचर्स की भी और उन स्टूडेंट्स की भी जो पर यूनिट टाइम नहीं लिखते। पर यूनिट टाइम लिखना है, रेट ऑफ रिएक्शन की बात हो रही है, रेट का मतलब ही टाइम होता है, तो पर यूनिट टाइम लाजमी लिखना है, ठीक है? भूलना नहीं। अच्छा जी, आखिरी चीज वो ये है कि जो एनर्जी होती है ऑफ कोलिजन्स रिमेन्स द सेम। अब कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दी, रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाएगा, तो एनर्जी ऑफ कोलिजन्स जो होती है वो भी सेम ही रहती है, ठीक है? और परसेंटेज, ये परसेंटेज है, ठीक है?
of effective collisions? Remains the same. ठीक हो गया, अंडरस्टूड। चलें अब आगे चलते हैं और प्रेशर की बात करते हैं। मुझे याद है कि मैं एक दफा अपनी एलएल की क्लास में था, फिजिक्स की क्लास हो रही थी, और सर ने पूछा कितना प्रेशर है सर? तो किसी ने कहा कि सर बहुत प्रेशर है। तो सारी क्लास ने ऑफ कोर्स कहका लगाया। ऐसी बड़ा इंटरेस्टिंग वो था, तो मैंने सोचा आप साथ शेयर करूं कि सर ने पूछा कितना प्रेशर है, उन्होंने कहा सर बहुत प्रेशर है। तो इधर भी बहुत प्रेशर है, ठीक है। इधर हम ये बात करते हैं, कमिंग बैक टू द टॉपिक, ये हम कहते हैं कि देखें प्रेशर जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ हमने कहा था गैसेस, ठीक है, किसका होता है? गैसेस का होता है, विच मींस कि इंक्रीज प्रेशर मींस गैस मॉलिक्यूल्स आर क्लोज टूगेदर। ठीक है, और तुसी प्रेशर इंक्रीज कर दिया तो गैस मॉलिक्यूल्स पास आ गए हो, ठीक है। अब क्या होता है, दिस इंक्रीजेस द कोलिजन रेट as they collide more often, ठीक है। effective collisions क्या बताएं? आप बताएं effective collisions क्या होंगी? पेपर में बैठे हैं, क्या लिखेंगे इफेक्टिव कोलिजंस? हाँ जी, पर यूनिट टाइम इंक्रीजेस, इंक्रीजेस रेट ऑफ रिएक्शन को क्या होगा? इंक्रीजेस। एनर्जी ऑफ कोलिजंस को क्या होगा? सेम। परसेंटेज ऑफ इफेक्टिव कोलिजंस रिमेन्स द सेम। ठीक हो गया। अच्छा टाइम का मैं आगे आए, टेम्परेचर मैंने आज फैक्टर सारे करवाने, इनको मसला हो क्लास के बाद मुझे पूछ सकते हैं, आपकी भी तो अपनी क्लास है ना। टेम्परेचर को इंक्रीज करोगे तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा? रेट ऑफ रिएक्शन भी इंक्रीज कर दे। ठीक है, समझ आ गई। व्हाई इसलिए टेम्परेचर आपने इंक्रीज किया, रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन विल इंक्रीज ड्यू टू लार्जर अमाउंट्स ऑफ एनर्जीज of individual particles, particles and a higher collision rate, ठीक है।
अंडरस्टूड, हो गया, ठीक हो गया। अब हायर कोलिजन रेट किस लिए है? क्योंकि जो पार्टिकल्स होंगे ना, टेम्परेचर बढ़ा दिया, एनर्जी ज्यादा हो गई है पार्टिकल्स, ठीक है, पार्टिकल्स में एनर्जी ज्यादा, टेम्परेचर बढ़ाया, एनर्जी ज्यादा हो, तो आपस में वो और ज्यादा से ज्यादा टकराएंगे, कोलिजन ज्यादा हो, जिसकी वजह से रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाएगा, ठीक है। पहले ऐसे अटैक कर, अब ऐसे कर, तो जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो बढ़ गया। दोबारा बताओ, अच्छा देखें, पहले जो था वो ऐसे कोलाइड कर रही थी, फिर जब टेम्परेचर बढ़ाया तो ऐसे कर रही, ये बहुत ही ज्यादा हो गया ऐसे, लेकिन टेम्परेचर बढ़ाया तो ज्यादा कोलाइड कर रही। अब आगे आते हैं, तो ये कहते हैं कि जो रिएक्टेंट्स होंगे ना, दे हैव अ ग्रेटर हीट एनर्जी कॉजिंग देम टू मूव अबाउट मोर। कोलिजंस बिटवीन पार्टिकल्स इंक्रीजेस इंक्रीजेस क्या पर यूनिट टाइम, सीख रहे हैं आज तक। इफेक्टिव कोलिजंस ऑल्सो इंक्रीज, ठीक हो गया, एनर्जी ऑफ कोलिजंस रिमेन्स द सेम सेम, परसेंटेज ऑफ इफेक्टिव कोलिजंस रिमेन्स सेम। ठीक हो गया, अब आगे आते हैं और बात करते हैं पार्टिकल साइज पर। पार्टिकल साइज की हम ये बात करते हैं कि पार्टिकल साइज को क्या करोगे, कि रेट ऑफ रिएक्शन रिएक्शन बढ़े, पार्टिकल साइज को क्या करोगे कि रेट ऑफ रिएक्शन बढ़े, पार्टिकल साइज को कर दोगे कम, ठीक है, क्यों? अच्छा जी, ये देखिए, ये आपके पास एक है डब्बा, ठीक है, क्या है, ये आपके पास एक पार्टिकल था। अब उसी पार्टिकल का अगर आपने साइज कम करने की बात आ रही है ना, तो आप ये कहते हो समझ आइए आपको ये क्या हो रहा है, नहीं समझ आई, क्यों नहीं आई, इसमें क्या है, पहले एक बड़ा ब्लॉक था, अब ढेर सारे मैंने छोटे कर दिए, तो पहले रेट जो पार्टिकल था, यार समझो ये पार्टिकल ए है ना, ये बड़ा ब्लॉक था, रुको छोड़ो यार सारे काम छोड़ो, ये लो, मैंने ये कहा कि पहले आपके पास पार्टिकल था ये, ठीक है, ये एक पार्टिकल, ये बड़ा पार्टिकल है, ठीक है बड़ा, अब इसको हमने पार्टिकल साइज कम करना है, तो इसको हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कर दिया, ठीक है, हो गए छोटे छोटे टुकड़े, ये छोटे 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 टुकड़े कर दिए, पहले जो जिस सोल्यूशन में हमने डाला, सोल्यूशन जो है वो इस पर एक्ट कर रही थी, इधर ऐड कर, इधर ऐड, इधर इधर, अब इधर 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 उधर उधर हर जगह कर रही है, ठीक है, तो ये बात भी ध्यान में रखिएगा। अब मैं कोशिश करता हूं कि इसको इधर ही फिट कर दूं एक ही स्लाइड पर, ठीक है।
इधर हो जाएगा काम। हमने ये कहा कि स्मॉलर पार्टिकल साइज means is equals to larger surface area for collisions to occur. Surface area बढ़ गया, ठीक है, which in turn increases rate of reaction as more surface area area is present for reaction. Large area, the number of collisions per unit time increases increases number of effective collisions time increases. लिख ही देता हूँ increases, तो आपने बस सोचते ही रहना कि दो लाइनें टाइम के लिए हैं, इसके लिए अक्ल तो बहुत है ना, ठीक है। अच्छा, उसके बाद मैं कुछ चीजें इधर लिख देता हूँ आपके लिए। अभी अभी कहाँ खत्म हो गई, ब्लू कलर बना देती। और अगली बात ये लिखते हैं कि क्या एनर्जी ऑफ कोलिजंस remains same, percentage of effective collisions remains the same. ठीक हो गया, understood। अब last चीज है कैटलिस्ट। अब कैटलिस्ट की बात करें तो कैटलिस्ट क्या होता है? कैटलिस्ट जो होता है इट इज अ सब्सटेंस। कैटलिस्ट बेसिकली इज अ सब्सटेंस व्हिच इंक्रीजेस रेट ऑफ रिएक्शन बाय लोअरिंग द एक्टिवेशन एनर्जी, ठीक है। और कैटलिस्ट इट प्रोवाइड्स एन अल्टरनेट पाथ फॉर द रिएक्शन, ठीक है। लोअरिंग द एक्टिवेशन एनर्जी आपको ओ लेवल्स बता, ए लेवल्स आप क्या बताते हैं, इट प्रोवाइड्स एन अल्टरनेट पाथ फॉर द रिएक्शन, इट पार्टिसिपेट्स इन द रिएक्शन बट इज नॉट यूज्ड और चार्ज चेंज्ड एट द एंड ऑफ द रिएक्शन। जितनी बातें मैं कर रहा हूँ ये आपको उसमें नोट्स में कैटलिस्ट की लिखी हुई है, सारी एग्जाम्पल्स भी दी हुई है, एग्जाम्पल्स मैं अभी आपको खुद भी दूंगा, फिर ये आपने याद करनी है बातें कैटलिस्ट क्या होता है, डेफिनेशन ऑफ कैटलिस्ट, ठीक है। ओ लेवल में सब में आती है। कैटलिस्ट जो होता है, कैटलिस्ट को क्या करोगे कि रेट ऑफ रिएक्शन बढ़े, ऐड कर दोगे। कैटलिस्ट बढ़ा काम तो सकते नहीं, ऐड करना होता है, ठीक है। इट डिक्रीजेस द एक्टिवेशन एनर्जी It decreases the activation energy of the substance. Number of collisions remains same. Energy of collisions remains same. Percentage
of effective collisions increases. ठीक हो गया. अच्छा जी, अब हमने ये बात तो कर दी कि कैटलिस्ट जो होता है वो क्या चीजें होती हैं. हमने ये कहा कैटलिस्ट की अगर मैं कुछ चंद बातें, चंद खूबियां आपके खिदमत में पेश करता चलूं, तो वो कुछ ये हैं कि अ कैटलिस्ट इज अ सब्सटेंस विच इंक्रीजेस रेट ऑफ रिएक्शन बाय लोअरिंग द एक्टिवेशन एनर्जी. अभी मैंने कहा कि ये गलत है और फिर मैं यही क्यों लिख रहा हूं. मैं आप ए लेवल्स में आएंगे फिर हम बात करेंगे इसके बारे में. अभी यही लिखें आप. कैटलिस्ट्स प्रोवाइड एन अल्टरनेट पाथवे फॉर द रिएक्शन टू अकर. ठीक है. It participates in the reaction but is not used or changed at the end of the reaction. Catalyst के बारे में भी आप सिर्फ ये बात लिखें. ए लेवल्स में जब आप आएंगे इंशाल्लाह, ए लेवल की क्लास में भी मिलेंगे एक दिन इंशाल्लाह, फिर मैं बात करूंगा कि इसके आगे बात की. एग्जांपल्स मैं कुछ दे दूं आपको कैटलिस्ट की. तो एग्जांपल्स ये हैं कि पीछे इधर मैं एक और चीज ऐड करूं कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स, ट्रांजिशन मेटल्स एंड देयर कंपाउंड्स are used as catalysts. Catalysts. ठीक है. हुण देखो इत्थे मुझे बताना है आपने, मैं आपको बताऊंगा. अभी आपने चीजें पढ़ी नहीं है. हेबर प्रोसेस, कॉन्टैक्ट प्रोसेस, क्रैकिंग, हाइड्रोजनेशन ऑफ एल्केन्स पढ़ेंगे आप, सब कुछ पढ़ेंगे, बेफिक्र हो जाए. इधर कुछ चीजें ए लेवल ओ लेवल्स में ही है, कुछ ए में है. एल्कीन्स, एल्केन्स भी पढ़ेंगे आप इंशाल्लाह इसी साल. एस्टरफिकेशन भी पढ़ेंगे. ये कुछ एग्जांपल्स हैं इनके, बताएं. मैं आपको लिख के दे देता हूँ कैटलिस्ट कौन कौन से इस्तेमाल होते हैं. हेबर प्रोसेस में आयरन Fe, कॉन्टैक्ट प्रोसेस में V2O5, क्रैकिंग में Al2O3/SiO2 दोनों, हाइड्रोजनेशन ऑफ एल्केन्स में कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4. जल्दी जल्दी से बोल रहा हूँ क्योंकि टाइम जा रहा है, 3 मिनट है. हाइड्रोजनेशन ऑफ एल्केन्स में निकल, एस्टरफिकेशन में कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 अगेन. ठीक हो गया. ओके, नेक्स्ट चीज, मेथड्स ऑफ मेजरिंग रेट ऑफ रिएक्शन. जी, तो ये मेथड्स ऑफ मेजरिंग रेट ऑफ रिएक्शन जो हैं, ये मैं आप नोट से आपने पढ़ लेने हैं. सब मेथड्स लिखे हुए हैं. ठीक है, एडी कोई रॉकेट साइंस नहीं है. ठीक है, सिर्फ आसान चीजें, सिंपल ओ लेवल है ना, ऑर्डिनरी लेवल. ये चीज देखते हैं कि जो रेट ऑफ रिएक्शन आप कर रहे हैं इसमें पार्टिकल साइज का क्या इफेक्ट होता है. तो आपने देखा कि आपने जब स्मॉल मार्बल चिप्स इस्तेमाल किए तो ये ग्राफ बना, लार्ज किए तो ये ग्राफ बना. बेसिकली क्या हो गया कि जब उस पार्टिकल साइज कट किया तो वो ज्यादा हो गया. एसिड कॉन्सेंट्रेशन का भी आप देख सकते हैं कि ये 1M, 2M, 3M, 4M जो डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन थी उससे ये ग्राफ बन जाता.
टेम्परेचर का आप देखें 20 डिग्रीज पर ये, 40 डिग्रीज पर ये। अब ये 20 डिग्रीज 40 डिग्रीज क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि 20 डिग्रीज में देखें रेट ऑफ रिएक्शन कम था कि सॉरी कि जो ग्राफ है वो सीधा ऐसे बना, जब 40 डिग्रीज हो गया तो रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ गया, जिसकी वजह से ग्राफ एकदम उसका ग्रेडियंट भी ज्यादा था दूसरे 20s वाले से और उसकी पीक भी ज्यादा थी। ठीक है, अब इधर मैं आपको कुछ बातें जो बताना चाहता हूँ, शेयर करना चाहता हूँ, वो ये है, बड़ी जरूरी बात है, वो और से सुनिएगा, इसको छोड़ो, व्हाइट बोर्ड पर करते हैं क्योंकि इस ये जूम पर मीटिंग होती है ना, तो इसमें ये लाइनें ठीक होती है। अच्छा, अब ये आपके पास ग्राफ है, मैंने ये ग्राफ बना दिया, ठीक है, ये लो, एक ये बना दिया, मुझे आप बताएं कि ये आपके पास ग्राफ की लाइन है, रेट ऑफ रिएक्शन किधर ज्यादा होगा, मुझे सवाल तो पूरा पूछने दो यार, आपको आता है इसका ये मतलब नहीं है कि जी रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज्यादा किधर होगा। एक बच्चे ने पहले ही आंसर कर दिया, बहुत एफिशिएंसी दिखा गए, थैंक यू वेरी मच, ए ए क्यों होगा, एंड करो ना, तुम सोचते रहते हो, दिमाग थोड़ा है जिसका ग्रेडियंट एक्सक्यूज मी जिसका ग्रेडियंट सबसे ज्यादा होगा उधर सबसे ज्यादा तेज रिएक्शन होगा। अब आप देख सकते हैं कि ये इसका कम है, फिर इसका थोड़ा सा ज्यादा, फिर इसका तो बहुत ज्यादा, तो इसका अगर सबसे ज्यादा है तो ए है पर रिएक्शन, रेट ऑफ रिएक्शन। ये मैं मेथड बताया आइडेंटिफाई करने के लिए, बहुत लोग होते हैं कहते हैं बी सी, नहीं, रिएक्शन हमेशा स्टार्ट पर रेट ऑफ कॉन्सेंट्रेट रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज्यादा हाई होगा क्योंकि स्टार्ट में कॉन्सेंट्रेशन सबसे ज्यादा होगी। ठीक है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट जो भी आपने डाला वो सबसे ज्यादा होगी ए पर, तो रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो ए पर सबसे ज्यादा होगा। ठीक है, एक और तरीका मैं आपको बता दूं, ये आपने लिख लें, तुमने लिख लिया ना, एक और तरीका ये है, टेंजेंट्स बना दें, मैथ्स पढ़ते हैं ना, टेंजेंट का पता है, ये लो टेंजेंट बन गए, उन टेंजेंट जो है बन गए, तो इसमें आपने क्या देखा कि भाई देखो ये डी है, इसकी टेंजेंट की लाइन ऐसे है, इसकी टेंजेंट की लाइन ऐसे है, इसकी ऐसे है, इसकी ऐसे है, इसकी बिल्कुल ऐसे है, ऐसे नहीं है, बिल्कुल ऐसे है, तो टेंजेंट सबसे ज्यादा स्टीप किसका है, ए का आ जाता है, तो ए पर। ये दोनों तरीकों से मैंने आपको प्रूफ कर दिया कि जो आपके हैं कि कैसे रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो डिफरेंट किस जगहों पर होता है। अब मैं वापस आता हूं, अच्छा एक सेकंड, जी मैं ये क्वेश्चन आपसे पूछता हूँ कि रिएक्शन रुक क्यों जाता है, व्हाई रिएक्शन स्टॉप्स, द ग्राफ लेवल्स आर शोइंग दैट वन ऑफ द रिएक्टेंट्स हैज बीन कंप्लीटली यूज्ड अप, कोई ना कोई जो रिएक्टेंट है वो यूज हो गया है,
कोई चीज नहीं है जिससे वो रिएक्ट करे, तो रिएक्शन जो होता है वो रुक जाता है। ठीक है, ये तीन सवाल में आने आपसे पूछने हैं, तीन सवाल पेपर में भी आते हैं। अगला सवाल, हाउ स्टूडेंट नोज दैट रिएक्शन हैज स्टॉप्ड? आंसर बताऊंगा, मुझे पहले आप बताएं स्टूडेंट को कैसे पता चलेगा रिएक्शन हो गया। ये क्या है, इधर से आपको कैसे पता चलेगा रिएक्शन रुक गया है? ये क्या बड़ा है, बैलेंस रीडिंग ऑन द बैलेंस डज नॉट चेंज, एक ही हो जाती है, 90.9 ही रहेगी। ये क्या है, गैस रेंज। वॉल्यूम ऑफ सिरिंज डज नॉट चेंज, ठीक है। तीसरा, एफर्वेसेंस इज सीज्ड, बबल्स ऑफ गैस आर नॉट प्रोड्यूस्ड, ठीक है, लिख लें। अगला क्वेश्चन है मेरा आपसे, व्हाई रेट ऑफ रिएक्शन इज यूजुअली ग्रेटेस्ट एट द स्टार्ट, जो मैंने ग्राफ में भी आपको बताया पूछा, ठीक है, क्यों है? इसलिए है कि रिएक्शन रेट जो है इसलिए ज्यादा है स्टार्ट में, क्योंकि देयर इज अ हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पार्टिकल्स प्रेजेंट एट द स्टार्ट, ठीक है, सो द कोलिजन रेट इज हाई, कोलिजन ज्यादा है, ठीक है, जिसकी वजह से रिएक्शन रेट ऑफ रिएक्शन ज्यादा होता है, और रिएक्ट जैसे जैसे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पार्टिकल डिक्रीजेस विद टाइम रेट ऑफ रिएक्शन जो होता है वो कम होता जाता है। ठीक है, समझ आ गई, आंसर लिख देखिए आप। अच्छा जी, हो गया, रेट ऑफ रिएक्शन का चैप्टर तो खत्म होता है। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर टुडे इन टाइम, और टाइम पर आया करें क्लास में, और अच्छा अच्छा बने, इंशाल्लाह हो जाएगी आपके साथ, ठीक, आपके साथ अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक अपना और अपने गिरजा नवा के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज। और प्लीज प्लीज मैं गुजारिश कर रहा हूँ आपसे, लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, और हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट को भी आप फॉलो कर सकते हैं, और अगर कोई आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं। मैं देख रहा हूँ कि अराउंड 77% लोग हैं जो सब्सक्राइबर्स नहीं हैं हमारे चैनल, और मुझे बहुत दुख होता है ऐसे, आप क्यों नहीं है सब्सक्राइबर, सब्सक्राइब करें जी, 77% लोग हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, प्लीज सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को भी साथ दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहे। आपके साथ अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक अपना और अपने गिर्द नवा के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।